और मैं ये समझता हूँ कि अब ये वक्त गुजर गया कि हम ग़ुलाम बन के अमेरिका के ज़िंदा रहें, ऐसा नहीं होना चाहिए। अमेरिका के जो इरादे हैं और उसकी जो तरजीहात हैं वो क्लियर है। वो है हिंदुस्तान, वो है फ़लस्तीन में इज़राइल वाला मामला, और जहाँ कहीं मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो कुछ भी होता है, हिंदुस्तान उसकी जो अपोजिट पार्टी है उसका साथ देता है, अमेरिका उसका साथ देता है। तो अब आप देखिए कि जो ब्लॉक बन रहा है उसमें रूस और चीन मिलकर इस तरफ का जो ब्लॉक है उसको लीड कर रहे हैं, और इसकी इब्तदा ख़ासकर हमारे पुराने दोस्त, मजबूत दोस्त चाइना ने पाकिस्तान में CPEC से की है।